জয় শ্রীরাম। জগৎ প্রকাশ নাড্ডা জিন্দাবাদ, জেপি নাড্ডা জিন্দাবাদ, জেপি নাড্ডা জিন্দাবাদ। এখন আমাদের যে আজকের অভিনন্দন যাত্রা, আর এই অভিনন্দন যাত্রায় বক্তব্য রাখার জন্য আহ্বান করছি বাংলা মায়ের দামাল ছেলে, ভারতীয় জনতা পার্টির পশ্চিমবঙ্গের সভাপতি মাননীয় দিলীপ ঘোষ মহাশয়কে। ভারত মাতা কি, বন্দে মাতরম, বিজেপি জিন্দাবাদ, নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ, অমিত শাহ জিন্দাবাদ, জেপি নড্ডা জিন্দাবাদ, সিএএ জিন্দাবাদ। আজকের এই মহামিছিলে অভিনন্দন যাত্রায় মুখ্য অতিথিরূপে কেন্দ্রের যিনি আমাদের সঙ্গে উপস্থিত হয়ে আমাদের সঙ্গে থেকেছেন, সম্মাননীয় সর্বভারতীয় কার্যকারী সভাপতি শ্রী জেপি নড্ডাজি, সর্বভারতীয় সাধারণ সম্পাদক মাননীয় কৈলাশ বিজয়বর্গীয়, সম্পাদক মাননীয় মুকুলদা, এছাড়া কেন্দ্রীয় মন্ত্রী শ্রীমতী দেবশ্রী চৌধুরী, আমাদের কেন্দ্রীয় নেতা মাননীয় মুকুল রায়, অন্যান্য মাননীয় অরবিন্দ মেনন, আমাদের মাননীয় এমপিগণ, প্রদেশ তথা অখিল ভারতীয় কার্যকর্তাগণ, সমস্ত কর্মী, সমবেত শ্রোতৃমণ্ডলী, স্থানীয় সুধী নাগরিকবৃন্দ, মা ও বোনেরা, আমরা গত 7 দিন ধরে দেখছিলাম পশ্চিম বাংলাকে উত্থাল পাতাল করে দিয়ে রাষ্ট্রীয় সম্পত্তি নষ্ট করে আগুন জ্বালিয়ে ট্রেন বাস আগুন জ্বালিয়ে, স্টেশনে আগুন জ্বালিয়ে, ট্রেন লাইন উপড়ে দিয়ে পশ্চিমবঙ্গকে অচল করার চেষ্টা করা হয়েছিল। আজকেও মাননীয় রাজ্যপাল গেছেন ইউনিভার্সিটিতে যাদবপুরে, সেখানেও কালো ঝান্ডা দেখানো হচ্ছে, আজাদির কথা বলা হচ্ছে। বন্ধুগণ, একটা সাধারণ আইন ভারতবর্ষে যে পরম্পরা মেনে যুগ যুগ ধরে চলে এসছে, বিশ্বে মানুষ যেখানে উৎপীড়িত অত্যাচারিত হয় তাকে আমরা বুকে জায়গা দিই, আমাদের দেশে জায়গা দিই, আমাদের নিজের করণী, পার্সিকদের, ইহুদিদের, তিব্বতীদের, যেখান যেখান থেকে চলে এসছে বিদেশিরাও তাদের জায়গা দিয়েছে। আমাদের দেশের বহু মানুষ বিদেশে গেছিলেন, তামিলরা গেছিলেন, অন্যরা, তারা ফিরে এসছেন, তাদেরকেও নাগরিকত্ব দিয়েছে। খালি ভারতীয় জনতা পার্টি দেয়নি, কংগ্রেস সরকার বারবার দিয়েছে, অন্যান্য পার্টি তাকে সাপোর্ট করেছেন, আর আজকে সেই পরম্পরাকে অক্ষুণ্ণ রেখে বাংলাদেশ, পাকিস্তান, আফগানিস্তানের অত্যাচারিত সংখ্যালঘু বিশেষ করে হিন্দুদেরকে আমরা নাগরিকত্ব দিয়েছি। মাননীয় মোদীজির নেতৃত্বে আমাদের সরকার এই বিল নিয়ে এসে পাশ করে আইন করেছে, কিন্তু এতদিন এদের ভোট নিয়ে যারা এই দেশেতে বারবার জিতেছে, সরকার গড়েছে, রাজত্ব করেছে, সেই কংগ্রেস, সিপিএম, টিএমসি আজকে এই বিলের বিরোধিতা করছে, এই আইনের বিরোধিতা করছে। তারা সংবিধান, সুপ্রিম কোর্ট, সংসদ অপমান করছে তাকে। তাই যে সরকার এই বিল নিয়ে এসেছে সে বিলকে অভিনন্দন করার জন্য আজকে আমরা যাত্রা করেছিলাম। মাননীয় নড্ডাজি এসে আমাদের সঙ্গ দিয়ে আমাদেরকে উৎসাহিত করেছেন, সেই জন্য বাংলা সমস্ত মানুষের তরফ থেকে আমি তাকে কৃতজ্ঞতা ও ধন্যবাদ জানাচ্ছি। বন্ধুগণ, যে দিদিমণি একদিন অনুপ্রবেশের ভয়েতে তুলকালাম করে দিয়েছিল পার্লামেন্ট, কেন্দ্রে জল গড়ি ছিল চোখের থেকে ভাসিয়ে দিয়েছিলেন, তিনি আজকে অনুপ্রবেশকারীদের পক্ষে কথা বলছেন। যে দিদি সারা বাংলার দিদি ছিলেন, আমাদের দিদি ছিলেন, তিনি এখন আমাদের দিদি নয়, অনুপ্রবেশকারীদের দিদি হয়ে গেছে। এই দিদি দিদি নামের অপমান করেছেন, তিনি বিদেশিদের জন্য কান্নাকাটি করেছেন, এখানে এত উৎপাত করলো অনুপ্রবেশকারীরা, তার পুলিশ একটা লাঠি চালানি, একটা গুলি চালানি, একটা এফআইআর করেনি। কিন্তু সেই দেশে সেই দিনটার কথা মনে করুন, 3 বছর আগে উনি দার্জিলিংয়ে গেছিলেন, সেখানকার গোর্খারা তাদের ডিমান্ড নিয়ে তাদের কাছে আন্দোলন করেছিল, তিনি বলেছিলেন সবাইকে বাংলা পড়তে হবে, তার বিরুদ্ধে নেপালি ভাষীরা আন্দোলন করেছিল, তার পুলিশ গুলি চালিয়েছিল, 13 জন মারা গেছিল জলজান্ত ছেলে। কিন্তু আমরা এই দিদির কোনো ভাইকে, কোনো মন্ত্রীকে, কোনো নেতাকে পাহাড়ে গিয়ে ওই মায়েদের, যাদের কোল খালি হয়ে গেছিল, তাদের সান্ত্বনা দিতে দেখিনি, কারো বাড়িতে একটা টাকা দিতে দেখিনি। কিন্তু আজকে উত্তরপ্রদেশে গেছেন দিদির ভাইরা, মন্ত্রীরা, কেন, কিসের কষ্ট? যারা উত্তরপ্রদেশে মারা গেছে তারা আপনার কে হয়? তারা উৎপাতিয়া, তারা দেশদ্রোহী, তারা রাষ্ট্রীয় সম্পত্তি নষ্ট করেছিল, ওখানকার সরকার তাকে যোগ্য জবাব দিয়েছে। আপনি পারেন না
কিন্তু বিজেপি সরকার করে দেখিয়েছে, যোগী সরকার করে দেখিয়েছে। আরো দুঃখের বিষয়, আগুন জ্বলছে উত্তরপ্রদেশে, আগুন লাগাচ্ছে কে? পশ্চিমবাংলা থেকে মালদার লোকেরা গিয়ে ওখানে উৎপাত করছে, আগুন লাগাচ্ছে, ওখানকার পুলিশের হাতে ধরা পড়েছে। ইউনিভার্সিটি স্টুডেন্টরা আন্দোলন করছে, আগুন লাগাচ্ছে, তাতে ধরা পড়ছে কে? উগ্রপন্থীরা, সমাজ বিরোধীরা, তারা ছাত্র নয়। তাই সিপিএম, কংগ্রেস, টিএমসি এবং অন্যান্য বিরোধী দল ভারতবর্ষকে বদনাম করার জন্য, মোদিজির বদনাম করার জন্য সমস্ত সমাজ বিরোধীদেরকে, দেশদ্রোহীদেরকে রাস্তায় নেমে দিয়ে, নামিয়ে দিয়ে রাষ্ট্রীয় সম্পত্তি নষ্ট করছে, দেশের মুখে কালিমা লেপন করছে, দেশের ইমেজ খারাপ করছে। নরেন্দ্র মোদী গত 5 বছর ধরে পরিশ্রম করে দুনিয়ার সামনে ভারতবর্ষের যে ছবি তুলে ধরেছেন, শান্তিপ্রিয়, উন্নতিশীল, ভদ্রলোকের দেশ, সেই ভারতবর্ষকে কালিমালিপ্তা করার জন্য যারা চেষ্টা করছে, এদের চিনে রাখুন। এবারের নির্বাচনে ভারতবর্ষের মানুষ এদেরকে সাফাই করেছে, ঝাড়ু দিয়ে সাফ করেছে, পরিষ্কার করে দিয়েছে, তাই হেরে গেছে। এরা 3 তালাক বিলকে আটকাতে পারেনি, 370 ধারা আটকাতে পারেনি, এরা রাম মন্দির হওয়া আটকাতে পারেনি, তাই নিজের অস্তিত্ব রাখাবার জন্য, নিজেরা যে বেঁচে আছেন দেখাবার জন্য উৎপাত করে আইনকে হাতে নিয়ে দেশের সম্পত্তি নষ্ট করে খবরের কাগজে, খবরের শিরোনামে আসার চেষ্টা করছেন। কিন্তু ভারতবর্ষের মানুষ এতে সহ্য করবে না, বাংলার মানুষ এতে সহ্য করবে না। আমরা সেই উদ্বাস্তু শরণার্থীদের জন্য এই কাজটা করেছি, যেটা ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি বলেছিলেন, তার স্বপ্নকে সফল করেছি। এবং লক্ষ লক্ষ মানুষ যারা ধর্ম বাঁচাবার জন্য, মা বোনের সম্মান বাঁচাবার জন্য ওই বাংলা থেকে এই বাংলায় এসেছিলেন, তাদের শতবর্ষের স্বপ্নকে সফল করেছি। তাই আমি আবার মোদী সরকারকে ধন্যবাদ দিচ্ছি, আবার মাননীয় নাড্ডাজিকে ধন্যবাদ জানিয়ে, আপনাদেরকে ধন্যবাদ জানিয়ে আমার বক্তব্য শেষ করছি। ভারত মাতা কি জয়। ধন্যবাদ দিলীপ ঘোষ মহাশয়কে। এখন আপনাদের সামনে বক্তব্য রাখবেন, আপনারা সবাই জানেন, মমতা ব্যানার্জি দুবেলা যাকে গাল পাড়ে, আমাদেরই বাংলার লোক হয়ে গেছে, সর্বভারতীয় সাধারণ সম্পাদক মাননীয় কৈলাস বিজয়বর্গী। বলিয়ে ভারত মাতা কি, এসে হনুমানজিকে মুঠি বাঁধকে বলিয়ে বলিয়ে ভারত মাতা কি। মিত্র, ইয়ে যে নাগরিক সংশোধন অধিনিয়ম মোদিজি ওর অমিত শাহজি নে পারিত কিয়া হ্যায়, ইসকা বিরোধ কর রহি হ্যায় টিএমসি, ইসকা বিরোধ কর রহি হ্যায় সিপিএম কে নেতা, ইসকা বিরোধ কর রহে কংগ্রেস কে নেতা, পর উনকে কার্যকর্তা নেতাওঁ সে নারাজ হ্যায়। আজ সেকড়ো কি সংখ্যা মে কার্যকর্তা ভারতীয় জনতা পার্টি জয়েন করনে ওয়ালে হ্যায়। মে সিফ 4 কার্যকর্তাওঁ কা নাম লে রহা হুঁ, জিনকে নেতৃত্ব মে 600 কার্যকর্তা ইহাঁ পর আয়ে হ্যায়, সবকো মঞ্চ পর বুলানা সম্ভব নহি হ্যায়, ইসলিয়ে মে সিফ কমল সিংজি সে নিবেদন করুঙ্গা কি উন 4 কার্যকর্তাওঁ কো লেকর জলদি সে মঞ্চ পর আ যায়। দিলীপ দা, উনকো জরা আপ পট্টা ডাল দে গলে মে, আর উনকো বহুত সারে সেকড়ো কি সংখ্যা মে, হাজারো কি সংখ্যা মে টিএমসি কে কার্যকর্তা, কংগ্রেস কে কার্যকর্তা, সিপিএম কে কার্যকর্তা, ইস বাত কে লিয়ে বিরোধ মে হ্যায় আপনে নেতাওঁ সে, জো কি মোদিজি নে সিএ কা বিল পারিত কিয়া উসকা বিরোধ কর রহে হ্যায়। ইসলিয়ে কমল সিং জি, জরা উন 4 কার্যকর্তাওঁ কো লেকর আ যায়, জিনকে নেতৃত্ব মে 500 কার্যকর্তাওঁ কা জনসেলাব ইহাঁ পর আয়া হ্যায়। দিলীপ দাস সে নিবেদন হ্যায় কি উনকে গলে মে দুপট্টা ডাল কর উনকো ভারতীয় জনতা পার্টি কি সদস্যতা দিলায়। জলদি সে ভাই কমল সিং জি জলদি আয়ে মঞ্চ পর, ক্যোঁকি নড্ডা জি কো জাহাজ মে পকড়না হ্যায়, আর ইসলিয়ে উনকে আপকে ওর নড্ডা জি কে বীচ মে জ্যাদা সময় লেনা নহি চাহতা। প্রশান্ত ক্যা হুয়া ভাই, ইতনি দের মত লাগাও, নি তো মে নড্ডা জি কো বুলা রহা হুঁ। কোথায় দেখো না, আরে আজমো পড়ে যা রহা হুঁ। বলিয়ে ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি, বন্দে। কমল সিং জি ইহা নি আ পা রহে হ্যায় ক্যা, চলিয়ে হাম এসে তালি বজা দেতে, উনকা তালি বজা কর আপ সব লোক স্বাগত কর দিজিয়ে। আব মে রাজু ভাই সে কেতা হুঁ, আগে আপ হামারে রাষ্ট্রীয় অধ্যক্ষ কো আমন্ত্রিত করেন। বলিয়ে ভারত মাতা কি। আমি আমাদের কার্যকরী সভাপতি, আজকে আমাদের যে অভিনন্দন যাত্রা, সেই অভিনন্দন যাত্রায় উপস্থিত হয়ে আমাদের মনোবল আরও বাড়িয়ে দিয়েছেন এবং এই ঐতিহাসিক র্যালিকে সার্থক করেছেন। মাননীয় জেপি নাড্ডাজিকে তার বক্তব্য রাখার জন্য আহ্বান করছি। আজকে এস বিশাল র্যালি মে জিসে আপ মিচিল কহতে হ্যায় উসমে উপস্থিত হামারে প্রদেশ কে
जुझारू अध्यक्ष और संवेदनशील अध्यक्ष श्री दिलीप घोष जी, हमारे राष्ट्रीय महामंत्री जिन्होंने बंगाल में पार्टी को चालना दी है, ऐसे हमारे कैलाश विजयवर्गीय जी, राष्ट्रीय मंत्री और पूर्व में प्रदेश अध्यक्ष रहे राहुल सिन्हा जी, पूर्व में केंद्रीय मंत्री और हमारे सहयोगी सम्माननीय मुकुल राय जी, हमारी भारत सरकार में मंत्री देवोश्री चौधरी जी, हमारे सह प्रभारी अरविंद मेनन जी, भारत सरकार में मंत्री बाबुल सुप्रियो जी, सम्मानित मंच और यहाँ इतनी बड़ी संख्या में आए हुए देवियों और सज्जनों, मेरे नौजवान साथी और मीडिया के मेरे साथी, प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के मेरे साथी, आज मुझे बंगाल में आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। यह संत रामकृष्ण परमहंस जी की धरती है, पुण्य धरती है। मैं सबसे पहले तो इस धरती को नमन करता हूं जहां संत रामकृष्ण परमहंस जी का हम लोगों को मार्गदर्शन मिला है। यह धरती महान दार्शनिक चैतन्य महाप्रभु की धरती है, यह मधुसूदन सरस्वती की धरती है और ये हमारे युवाओं को प्रेरणा देने वाले ऐसे स्वामी विवेकानंद की धरती है जिसको मैं शत शत नमन करता हूं। मैं जब बंगाल की चर्चा करता हूं तो आजादी के महान नायक नेताजी सुभाष चंद्र बोस, खुदीराम बोस और बिपिन चंद्र पाल को याद करता हूं और उनसे प्रेरणा लेता हूं। मैं जब यहां आता हूं तो महान कवि बंकिम चंद्र जी को याद करता हूं, रविंद्रनाथ टैगोर जी को याद करता हूं और इसके साथ साथ हमारे जनसंघ के संस्थापक जिन्होंने देश को एक दृष्टि दी और भारतीय जनसंघ को स्थापित किया, ऐसे हमारे प्रेरणा स्रोत हमारे मुखर्जी जी, श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी को, उनको भी शत शत नमन करता हूं। मित्रों, मैं बंगाल कई बार आया हूं और बंगाल के हमने कई नजारे और कई दृश्य देखे हैं, लेकिन आज का जो मैंने दृश्य देखा है यह दृश्य अभूतपूर्व है। यह दृश्य बंगाल में बदलाव के संकेत दे रहा है, यह बात बड़े स्पष्ट शब्दों में आती है। यहां का मन, जो मैंने जोश देखा आज, हमें 3 घंटे लग गए यहां तक पहुंचने में, रास्ते में जो नारे लग रहे थे, जो स्वागत हो रहा था, जिस जोश के साथ लोग अपनी खिड़कियों से, घरों से, छतों से इस मिसल का स्वागत कर रहे थे, वह बदलाव के संकेत देता है। और ये बदलाव के संकेत का संकेत ममता दीदी को भी पहुंच गया है, इसको हमको समझ लेना चाहिए। मित्रों, ये जन सैलाब, सारे पश्चिम बंगाल से आए हुए लोग कलकत्ता की सड़कों पर अपने नारों की गूंज से बता रहे हैं कि बंगाल मोदी जी के साथ खड़ा हुआ है, बंगाल सिटीजन्स अमेंडमेंट एक्ट का स्वागत करता है, समर्थन करता है। इस बात को हम लोगों ने देखा और देगा भी क्यों नहीं, बंगाल राष्ट्रभक्त है, बंगाल के लोग सांस्कृतिक प्रिय हैं, वो भारत की मिट्टी से जुड़े हुए संस्कृति की पूजा करते हैं, वो देशभक्त हैं। इस मिट्टी में देशभक्तों को ने जन्मा है, उनको दृष्टि दी है और उन्होंने देश को दृष्टि दी है, ऐसा बंगाल है जिसको हमको समझना चाहिए। लेकिन काल ने इसे काल का ग्रस्त कर दिया, कुछ ऐसे शासन आए जिन्होंने भारत की मिट्टी को पहचाना नहीं, भारत की हवा को पहचाना नहीं, बंगाल की सुगंध को पहचाना नहीं,
और बंगाल के विरोध में एक पर एक निर्णय लेते चले गए। आज ये CAA सिटीजन्स अमेंडमेंट एक्ट, जिसके बारे में ममता दीदी ने और इनके सारे नेताओं ने देश में भ्रम फैलाने की कोशिश की, प्रदेश को गुमराह करने की कोशिश की, ये नागरिक संशोधन नियम है क्या? आपको जान करके स्पष्ट हो जाएगा कि यह नियम नागरिकता देता है, किसी की नागरिकता लेता नहीं है। यह देने वाला है, और किसको दे रहा है? हमारे कांग्रेस के लोगों ने एक से एक गलतियां की, देश का विभाजन हुआ। किस आधार पर देश का विभाजन हुआ था? देश का विभाजन धर्म के आधार पर किया गया था। बहुत बड़ी गलती उस समय हुई थी, लाखों लोग अपने घर बार छोड़कर रातों रात अपना सब कुछ वतन छोड़ करके उनको आना पड़ा। इतनी बड़ी जनसंख्या कभी भी इतिहास में एक देश से दूसरे देश में नहीं आई थी, और दूसरे देश से एक देश में नहीं आई थी। नरसंहार हुआ था, कत्लेआम हुआ था, लाखों लोग मारे गए थे, अपने अपने घरों को छोड़ करके, अपने अपने वतन को छोड़कर जान की को बचाने के लिए चल पड़े थे। और ऐसे में तय हुआ था जवाहरलाल नेहरू के बीच में और लियाकत अली खान के बीच में, जिसे हम नेहरू लियाकत पैक्ट कहते हैं, कि दोनों जगह जो हमारे अल्पसंख्यक हैं, जो हमारे माइनॉरिटी हैं, उनकी रक्षा करना हमारी जिम्मेवारी होगी। दोनों जगह उनको हम रक्षा देंगे, उनको हम सुरक्षा देंगे, उनके जीवन यापन का हम ख्याल रखेंगे, उनको आगे बढ़ने में हम मदद करेंगे। लेकिन रास्ते बदल गए। भारत ने तय कर लिया कि हम धर्मनिरपेक्ष देश बनेंगे, और हमारा संविधान ने कह दिया, वी द पीपल ऑफ इंडिया डू रिजॉल्व टू हैव ए रिपब्लिक विच विल बी सेक्युलर इन नेचर। हमने सेक्युलर होने का तय कर लिया, धर्मनिरपेक्ष देश बनने का तय कर लिया। इसलिए हमारे यहां हमारे मुस्लिम भाई जो माइनॉरिटी में थे, हमारे सिख भाई जो माइनॉरिटी में थे, जो पारसी भाई, सबकी रक्षा करने की जिम्मेवारी भारत के सरकार ने ली। लेकिन पाकिस्तान और उस समय का ईस्ट पाकिस्तान जो आज बांग्लादेश है, वहां पर फैसला हो गया कि उनका संविधान इस्लामिक देश होगा, उनका संविधान इस्लामिक होगा, यानी राज्य का धर्म इस्लाम होगा, और वहां पर हमारे लोगों का प्रोटेक्शन मुश्किल हो गया वहां प्रोटेक्शन। अगर हम 47 से आज तक की बात करें और 51 से अगर आज तक की बात करें, तो इस देश में हमारे मुस्लिम भाई फले फूले बढ़े, आगे बढ़े, कई चीफ जस्टिस बने, राष्ट्रपति बने, उपराष्ट्रपति बने, बड़े बड़े पदों पर बैठे। हमने उनको बराबर के दर्जे से देखा और उनको बराबरी का सम्मान दिया, उनको आगे बढ़ने में हमने पूरी मदद की, और ये हमारा धर्म है, भारत की मिट्टी में है, सबका सम्मान करना, सबकी इज्जत करना, सबको आगे बढ़ाना, यही भारत की खूबसूरती है, और ये हमने किया। हमारे यहां मुस्लिम भाई जो 51 में 11% से, वो बढ़कर 14.5% हुए। हमें खुशी हुई क्योंकि हमने उनको बढ़ाया, हमने उनको बराबर का दर्जा दिया, हमने उनको आगे बढ़ने का मौका दिया। जैसा मैंने बताया, कई राष्ट्रपति बने, उपराष्ट्रपति बने, चीफ जस्टिस बने, बड़े बड़े पदों पर बैठे, कई प्रदेशों के मुख्यमंत्री बने, हमने उनको आगे बढ़ने का मौका दिया। लेकिन पाकिस्तान में हिंदू सिख की बिरादरी की जनसंख्या उस समय 23% थी 51 में,
वो पाकिस्तान में घट करके 3% आ गई, 23 से 3। कहां चले गए 20%? क्या जवाब देगा पाकिस्तान? क्या लुप्त हो गए? क्या उनका धन परिवर्तन हो गया? कहां चले गए वो? और जो लोग यहां आए, जो लोग यहां पर आए, उनको भारत ने शरण दी। मैं चाहूंगा कि आप लोग कभी उनके कैंपों में जाइए। हमारे बंगाल में भी लोग आए, मतुआ समाज के लोग आए, हमारे रघुवंशी समाज के लोग आए, हमारे नवशूद्र के समाज के लोग आए। ये सब दलित थे, प्रताड़ना हुई थी, उत्पीड़न में थे। इनको अगर जगह दी तो यहां जगह दी, और आज मोदी जी ने इनको नागरिकता का अधिकार दे दिया, ये बात हमको समझनी चाहिए। बताओ ये गलत किया है क्या? गलत किया क्या? सही किया कि नहीं किया? उनकी जगह कहां थी? भारत में थी कि नहीं थी? बंगाल में थी कि नहीं थी? मोदी जी ने यही काम किया कि हिंदू, सिख, ईसाई, बौद्ध, पारसी, ये जितने लोग थे जो वहां से निकाले गए थे, इनको यहां पर शरण देने का काम, और शरण के साथ साथ उनको जीने का अधिकार मिले, नागरिकता मिले, इस बात का उनको अधिकार दिया, ये हम बताना चाहते हैं। आपको मालूम नहीं होगा कितना दर्द होता है। स्कूल में जाएं बच्चे तो उनसे सर्टिफिकेट मांगा जाता है सिटीजनशिप का, वो नहीं दे सकते, स्कूल नहीं जा पाते। मैं स्वास्थ्य मंत्री रहा हूं, पाकिस्तान से लोगों ने MBBS की डिग्री करके आ गए, उनको निकाल दिया गया, वो भारत में आ गए, लेकिन भारत में प्रैक्टिस नहीं कर सकते थे क्योंकि कानून इजाजत नहीं देता। वो इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ना चाहते थे, वो इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ नहीं सकते थे। अब ये CAA पारित करके मोदी जी ने इनका रास्ता साफ कर दिया है। अब ये डॉक्टर प्रैक्टिस भी करेंगे, इंजीनियर भी बनेंगे और भारत की मुख्य धारा में शामिल होंगे, ये परिस्थिति लाकर के चली गई। मैं आपके सामने ये बताना चाहता हूं, कई लोग चर्चा करते हैं और ममता दीदी खास करके करती हैं कि इट इज ए डिसक्वालिफिकेशन, ये आर्टिकल 14 के खिलाफ है। अमित शाह जी ने बहुत अच्छे शब्दों में चिदंबरम को, जो बड़े वकील हैं, और कपिल सिब्बल को, जब उन्होंने आर्टिकल 14 की चर्चा की तो अमित भाई ने पार्लियामेंट में कहा कि आगे से आर्टिकल 14 की चर्चा CAA के साथ मत करना, नहीं तो तुम्हारी प्रैक्टिस घट जाएगी, तुम्हारी वकालत घट जाएगी, कि इसको इतना भी नहीं मालूम कि आर्टिकल 14 क्या करता है। रीजनेबल क्लासिफिकेशन में, सम परिस्थितियों में समानता के साथ सबका व्यवहार करना, यही उद्देश्य रहता है, और इसमें कहीं भी आर्टिकल 14 नहीं आता है, इस बात को भी हमको समझना चाहिए और आगे ध्यान रखना चाहिए। मित्रों, अगर मैं काबुल की बात करूं तो हजारों सिख, एक समय में वहां 50,000 सिख थे, आज 2,000 रह गए। आप बताइए कहां चले गए? इनको कौन सा बचाव मिलेगा? इनको यही धरती पर बचाव मिलेगा कि नहीं? भारत में ही बचाव मिलेगा कि नहीं मिलेगा? और यही बचाव करने का काम आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने इस बिल के माध्यम से लाया है। मैं आपके सामने बताना चाहता हूं, 26 सितंबर 1947 में महात्मा गांधी ने कहा था कि पाकिस्तान में रहने वाले हिंदू सिख हर नजरिए से भारत आ सकते हैं, अगर वहां निवास करना नहीं चाहते। उस स्थिति में उनको नौकरी देना, उनके जीवन को सामान्य बनाना, यह भारत सरकार का कर्तव्य है। ये कर्तव्य गांधी जी ने 1947 26 सितंबर को कहा था, जिसको 11 तारीख को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2019 में पूरा किया, इस बात को हमको समझना चाहिए। बताओ कितने साल लग गए गांधी जी की बात को। हर जगह कांग्रेसी नेताओं को देखो तो पीछे गांधी जी का फोटो, गांधी जी, गांधी जी, गांधी, एक बात गांधी जी की नहीं मानी, एक बात नहीं मानी, और यही स्थिति ला करके खड़ी कर दी। जवाहरलाल नेहरू ने कहा 25 जनवरी 1948, मुझे लगता है कि केंद्रीय राहत कोष का उपयोग करना वांछनीय होगा, जिसका उपयोग किसी भी प्रकार के आपातकालीन राहत के लिए किया जा सकता है,
लेकिन जिसके उपयोग अब विशेष रूप में पाकिस्तान से शरणार्थियों के राहत और पुनर्वास के लिए किया जाना है जो भारत में आए हैं। अब देखिए, जिस राहुल को, गांधी को, जिन सोनिया गांधी जी को अपने पूर्वजों के द्वारा बोले हुए बातों का ध्यान न हो, उनको उनकी जानकारी न हो, वो आज देश का नेतृत्व करने की बात कर रहे हैं, उनका ज्ञान कितना सीमित है और कितना संकीर्ण है, ये इस बात का उदाहरण बनता है। मैंने किसी और की बात नहीं कही, मैंने जवाहरलाल नेहरू को दिन का कोट करके बताया है। 25 जनवरी 1948 को जवाहरलाल नेहरू ने यह कहा था, जो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री रहे, स्वर्गीय प्रधानमंत्री, उन्होंने ये कहा था। अब कौन बात करे इनसे, सोनिया जी को कौन समझाए, राहुल जी को कौन बताए कि तुम्हारे इतिहास में क्या क्या लिखा है, क्या क्या पढ़ा है। राजनीति करने का शौक है तो अपने इतिहास और अपनी मिट्टी को पहचानना सीखो, उसकी धरती की सुगंध को सीखो, तब तुमको पता चलेगा कि देश कहां आगे बढ़ रहा है। अब मैं अगर बात करूं हमारे यहां के सीपीएम के नेता प्रकाश कारात जी की, उन्होंने भी इसी स्वर में स्वर मिलाते हुए कहा था, और उन्होंने कहा था कि जो बांग्लादेश से आ रहे हैं उनकी चिंता होनी चाहिए। जब मोदी जी ने चिंता की तो उनकी चिंता बढ़ गई, वो चिंतित हो गए। किस तरीके की राजनीति करते हैं हमको समझ में नहीं आता। 18 दिसंबर 2003 में अपने मनमोहन सिंह ने कहा, और किससे कहा, एल के अडवाणी से कहा, उन्होंने अंग्रेजी में कहा, आई वुड लाइक टू से समथिंग अबाउट द ट्रीटमेंट ऑफ रेफ्यूजीज आफ्टर द पार्टीशन ऑफ अवर कंट्री। द माइनॉरिटीज इन कंट्रीज लाइक बांग्लादेश हैव फेस्ड रिलीजियस परसिक्यूशन एंड इट इज अवर मॉरल ऑब्लिगेशन दैट इफ सर्कमस्टांसेस फोर्स पीपल दीज अनफॉर्चुनेट पीपल शुड सीक रिफ्यूज इन अवर कंट्री अवर अप्रोच ऑफ ग्रांटिंग सिटीजनशिप शुड बी देयर। ये मनमोहन सिंह बोल रहे हैं 2003 में 18 दिसंबर को, और यही नेता, मैंने ये पार्लियामेंट में उनके सामने बोला, चुप मौन। इनको देश की चिंता नहीं है, इनको चिंता है तो वोट बैंक की चिंता है, तुष्टीकरण की चिंता है, इस काम में ये जुटे हुए हैं। ममता जी ने यही काम पकड़ रखा है, हर चीज का विरोध करो, हर चीज का विरोध करो। मैं एक पर एक ये संख्या बता सकता हूं कि किन नेताओं ने क्या क्या कहा, लेकिन मैं आपका ज्यादा समय नहीं लेना चाहता। मैं सिर्फ एक बात बताना चाहता हूं कि राजनीति करना, राजनीतिक दृष्टि से सफल होना, आगे बढ़ना, यह हर राजनीतिक दल का कर्तव्य होता है, लेकिन राजनीति में पार्टी को बढ़ाने में देश हित को पीछे रखना यह गलत होता है, इस बात को समझना चाहिए। ममता जी, आपने देश हित को हमेशा पीछे रख दिया, अपनी संकीर्ण राजनीति को आगे रखा। मोदी जी, धारा 370 को समाप्त कर दिया, बोलो ठीक किया कि नहीं किया, बोलो धारा 370 समाप्त किया, ठीक किया कि नहीं किया। ममता दी बोलती है इस पर चर्चा होनी चाहिए। अरे 2 दिन चर्चा लोकसभा में हो गई, राज्यसभा में हो गई, तुम्हारे सारे भयंकर लोगों ने अपना वक्तव्य दे दिया। आपको मालूम है, यहां के आदिवासी भाइयों से पूछो, जम्मू कश्मीर में आज दिन तक कोई राजनीतिक रिजर्वेशन आदिवासी भाइयों को नहीं था। वहां एक भी सीट लोकसभा में ट्राइबल सीट नहीं है, सारे का सारा लद्दाख ट्राइबल है, सारे का सारा पुंछ रजौरी ट्राइबल है। वहां मुसलमान भाई गुजर और बकरवाल रहते हैं, राष्ट्रभक्त हैं, देशभक्त हैं, फौज के साथ मिलकर के पाकिस्तान का मुकाबला करते हैं, लेकिन उनको ट्राइबल सीट नहीं थी। अब धारा 370 हटी है, डीलिमिटेशन होगा और पहली बार ट्राइबल सीट से कोई व्यक्ति लोकसभा में पहुंचेगा और पहली बार जम्मू कश्मीर की विधानसभा में पहुंचेगा। आपको मालूम है कि जम्मू कश्मीर में भ्रष्टाचार विरोधी कानून लगता ही नहीं था, मतलब दिल्ली का पैसा आता जाए, तुम हलवा मांडा खाते रहो, भ्रष्टाचार करते रहो और तुमसे कोई पूछने ना आए। अब धारा 370 हट गई है, करप्शन एक्ट, एंटी करप्शन एक्ट लगेगा, अब जांच शुरू हुई है,
आधे नेता जेल में होंगे, आधे बेल पर होंगे, यह परिस्थिति आकर के खड़ी होगी। लेकिन हमारी ममता दी बोलती है होबे ना होबे ना होबे ना। क्या होबे ना? क्यों होबे ना? क्यों नहीं होगा? आप बताइए, 106 कानून भारत सरकार के, भारत सरकार के 106 कानून जम्मू कश्मीर पर नहीं लगते थे। वहां का वाल्मीकि भाई, मैं दलितों की बात कर रहा हूं, दलित की बहुत ज्यादा चर्चा करते हैं, वहां का दलित भाई वाल्मीकि भाई सिर्फ सफाई कर्मचारी बन सकता था, उससे ज्यादा वो नौकरी नहीं ले सकता था। लेकिन अब मोदी जी ने धारा 370 हटा दी है, अब वाल्मीकि का बेटा भी जुडिशियल सर्विस में जाएगा, डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, हर जगह वो नौकरी कर सकेगा। ये आदिवासियों की बात करते हैं, ये दलितों की बात करते हैं। जितना दलित विरोधी समर्थन इन्होंने किया है कानूनों का, उतना किसी ने नहीं किया। आप बताइए, मतुआ समाज हमारा दलित समाज है कि नहीं है? रघुवंशी समाज हमारा दलित समाज है कि नहीं है? नमोशूद्र समाज हमारा दलित समाज है कि नहीं है? बंगाल में, बांग्लादेश से आया है कि नहीं आया है? इनको हम नागरिकता दे रहे हैं और ममता दी इनकी नागरिकता छीन रही हैं, इनको रोक रही हैं। बताओ दलित विरोधी कौन है? ये बात समझने की जरूरत है। हर एक तरीके से विरोध करना, और किस लिए करना? तुष्टीकरण, तुष्टीकरण, वोट बैंक की राजनीति। वोट महत्वपूर्ण है, देश महत्वपूर्ण नहीं है। वोट महत्वपूर्ण है, देश आगे जाए ना जाए उसकी कोई चिंता नहीं। अब ट्रिपल तलाक मोदी जी ने किया कि तीन तलाक को समाप्त कर दिया, बोलो ठीक किया कि नहीं किया? बोलो ठीक किया कि नहीं किया? आपको मालूम है तीन तलाक कानूनन पाकिस्तान में बंद है, तीन तलाक कानूनन बांग्लादेश में बंद है, तीन तलाक कानूनन अफगानिस्तान में बंद है, तीन तलाक कानूनन तुर्की में बंद है, तीन तलाक कानूनन इंडोनेशिया में बंद है। मैंने सारे मुस्लिम देश गिनाए हैं, इस्लामिक देश दे रहे हैं, यहां कानूनन बंद है। लेकिन हमारे भारत देश में वारे सेक्युलर जो मर्जी सो करो, मुस्लिम महिलाओं के साथ अत्याचार हो रहा था, उनके ऊपर ट्रिपल तलाक की तलवार लटकी हुई थी। मोदी जी ने एक झटके में उस ट्रिपल तलाक को हटा दिया, मुस्लिम महिलाओं को आजादी दिलाई और मुख्य धारा में शामिल किया, ये हम बताना चाहते हैं। अब ममता जी क्या बोलती है, डिफेक्टिव लॉ हो चे। डिफेक्टिव लॉ हो चे। जो बात हो वो डिफेक्टिव लॉ है? क्या डिफेक्ट है बताओ? ये महिला विरोधी है कि नहीं है आप बताइए? जो ट्रिपल तलाक का विरोध करता है वो महिला विरोधी है कि नहीं है? ये काम इन्होंने पकड़ लिया? कौन सा काम है जो देश हित में इन्होंने आगे बढ़ने का काम किया है? एनआईए को ये पावर दी गई कि वो इन्वेस्टिगेशन करेगा, और कोई व्यक्ति अगर गलत काम यहां से करके किसी दूसरे देश में भी चला जाएगा तो वहां भी उस पर इन्वेस्टिगेशन होगा, उसको भारत लाया जाएगा और उसके खिलाफ कानूनन कार्रवाई होगी। ये उस कानून में था। क्या कहा? ये ड्रैकोनियन लॉ है, ये नहीं चलेगा। होबे ना होबे ना। की होबे बाबा? होबे की क्या होगा? ये क्या तरीका बना लिया इन्होंने हर एक चीज का विरोध करना? अनलॉफुल एक्ट ऑफ प्रिवेंशन एक्ट, अनलॉफुल एक्टिविटीज एंड प्रिवेंशन एक्ट, UAPA, ये कानून लेकर के आए जिसमें भारत सरकार को ये अधिकार है कि वो टेररिस्ट को टेररिस्ट घोषित कर सके और उसके खिलाफ एक्शन ले सके। बोलो ये कानून के लिए जरूरी है कि नहीं है? जरूरी है कि नहीं है? इसका इन्होंने पार्लियामेंट में विरोध किया और क्या कहा? इससे सरकार को ताकत आ जाएगी और किसी को भी टेररिस्ट घोषित कर दिया जाएगा। आप गलत काम करो और आपको गलत काम कहने से रोकना हो, उसके लिए उसके ऊपर कानूनन कार्रवाई हो, उसको रोकने का आप प्रयास करो, क्या तरीका है? इसलिए मित्रों, हर दृष्टि से देखा जाए, जो जो काम हुए हैं उन सारे कामों के बारे में इन्होंने हमेशा विरोध करने का तय किया है, ये हमको ध्यान में रखना चाहिए। आप बताइए, अगर मैं CAA की बात करूं, यही मतुआ समाज की हमारी आदरणीय बड़ो मां
वीणा पाणी जी, उनके पास आशीर्वाद लेने ममता जी गई थी कि नहीं गई थी? गई थी कि नहीं गई थी? उनका आशीर्वाद लेने के बाद उनके विरोध में काम कर रही है कि नहीं कर रही है? कर रही है कि नहीं कर रही है? ये है इनका आदर्श, ये है इनका चरित्र, ये है इनका कार्य करने का तरीका। मित्रों आप समझो, हाथी के दांत दिखाने के और है, खाने के कोई और है, इस बात को समझने की जरूरत है। ये षड्यंत्र है, ये छल है। मैं ममता जी से पूछना चाहता हूं, पिछले 15 दिन से इसी बंगाल में हिंसा का तांडव नृत्य हुआ, हुआ कि नहीं हुआ? क्या बोलती है? एक केंद्र के चलते हुआ है। होम मिनिस्टर तुम्हारा, चीफ मिनिस्टर तुम, सरकार तुम चला रही हो, केंद्र सरकार करा रही। क्या आर्ग्यूमेंट लिया है आपने, क्या सोचा है आपने? और आपने एक बार भी हिंसा की निंदा नहीं की, एक बार भी हिंसा की निंदा नहीं की। और अभी बोल रही है कि मैं अपील करती हूं। अरे मुख्यमंत्री अपील करता है कि एक्शन लेता है? मुख्यमंत्री अपील करता है कि एक्शन लेता है? दंड तुम्हारे हाथ में है, ताकत तुम्हारे हाथ में है, मुख्यमंत्री तुम हो, गृह मंत्री तुम हो, तुम्हारी सरकार के गृह मंत्री हैं, और तुम बोलती हो मैं अपील करती हूं। क्या धूप बत्ती देनी है उनको? क्या करना है? अपने बाजा बजाओ और बोलो कि आवाज कहां से आई। अपने बाजा बजाओ और फिर बोलो आवाज कहां से आई। इन सब के जननी आप लोग खुद हैं, आपने खड़ा किया है, समाज को बांटने की कोशिश की है, तुष्टीकरण की राजनीति को लाने का प्रयास किया है, और इस बात को हम कभी भी विश्वास, कभी भी आगे बढ़ने नहीं देंगे, ये हम आपको बताना चाहते हैं। मित्रों बंगाल की क्या तस्वीर बना दी है, मैं सच में दुखी मन से कह रहा हूं। मैं भारत का स्वास्थ्य मंत्री था, मैं आयुष्मान भारत यहां लागू करना चाहता था, मोदी जी की तीव्र इच्छा थी। बंगाल में गरीबी है, गरीबी के कारण लोग इलाज नहीं करा पाते, 2 करोड़ से ज्यादा लोग बीपीएल के नीचे हैं, उनको इलाज होना चाहिए था। हमने आयुष्मान भारत लेकर के आए, हमने कहा आयुष्मान भारत आएगा, गरीब के घर में हर साल इलाज कराने के लिए, गंभीर बीमारियों के इलाज कराने के लिए 5-5 लाख रुपए का उनको स्वास्थ्य का समर्थन मिलेगा और उनका इलाज होगा, ये हमने किया। 2 करोड़ से ज्यादा लोग हैं यहां पर, लेकिन आयुष्मान भारत बंगाल में होबे ना, नहीं लागू होगा। क्यों नहीं लागू होगा? अरे आप तो इंग्लैंड में भी जाकर के और अमेरिका में भी जाकर के, भगवान आपके स्वास्थ्य को अच्छा रखे, क्योंकि आपने अभी 2021-22 देखना है। लेकिन आप तो अपना इलाज अगर किसी को कराना होगा या आपके रिश्तेदार को, तो इंग्लैंड और अमेरिका में करा लेगा। लेकिन मोदी जी ने गरीब को एक अच्छी सुविधा दी, ताकि वह भी दिल्ली के एम्स में और टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल में अपना इलाज करा ले, उसको आपने रोकने का काम किया है, ये काम आपने पकड़ा। मैं भारत का स्वास्थ्य मंत्री था, मैंने पूछा डेंगू के कितने बीमार हैं यहां पर, बतावे ना, बोलबे ना, कोई कोशिश करे नहीं बताने का। क्या है? डेंगू से लोग मर रहे थे, भारत सरकार पूछ रही थी, ये बोलते खबरदार केनो बोलबे ना, कोई बोलबे ना, क्या बोलबे ना, क्या पकड़ा हुआ है इन्होंने? अरे मानवता ध्यान में रखो। और मैं आई एम ऑन रिकॉर्ड, मैंने चिट्ठी लिखी, मैंने कहा आपके यहां से जवाब नहीं आ रहा है, आएगा नहीं, क्या बना रखा है? और फिर क्या बोलते हैं, संविधान खतरे में है। संविधान को खतरे में आप डाल रहे हैं, आप संविधान की तोहीन कर रहे हैं, इस बात को समझना चाहिए, इसको जानना चाहिए। भारत सरकार अगर कोई पूछे और वो जवाब ना दे, ये संविधान की तोहीन कौन कर रहा है, जरा बताइए, बताइए कौन कर रहा है? अगर भारत सरकार यहां पर प्रधानमंत्री आवास योजना चलाने की कोशिश करे, उसमें अड़ंगा लगे, तो क्या होगा? प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, यहां मुझे 3 करोड़ से ज्यादा किसान हैं, 3 करोड़ से ज्यादा, उनको मोदी जी ने 6,000 रुपए उनको सम्मान राशि के नाते उनके खाते में डालने का प्रयास किया, प्रधानमंत्री किसान निधि,
उनके खाते में पहुंचेगा। ममता दीदी ने कहा मिलो ना, मिलेगा नहीं, नहीं लेंगे, किसका भला कर रहे हो आप? प्रधानमंत्री आवास योजना बताइए, प्रधानमंत्री आवास योजना में मोदी जी ने वहां से पूरा का पूरा पैसा आपको भेजा कि नहीं भेजा? भेजा कि नहीं भेजा? और कटमनी कहां कट गया? कटमनी कहां कट गया? कटा कि नहीं कटा? ये काम पकड़ा है इन्होंने, ये इनका विकास का रास्ता है जिसको हमको समझना चाहिए। मोदी जी ने कोशिश की कि मानस, संकोष, तिस्ता, गंगा नदी, इसको जोड़ करके एक बाढ़ से बचाया जा सके और बाढ़ के साथ साथ सिंचाई का व्यवस्था हो सके। बोलो ये करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? इससे बंगाल का विकास होगा कि नहीं होगा? इसको रोकने का काम किसने किया है? फिर से होवे ना मित्रों, ये किस तरीके की योजना बन रही है? स्वच्छ भारत अभियान में टॉयलेट बन रहे हैं, स्वच्छ भारत अभियान में जो टॉयलेट्स बन रहे हैं उसमें भी बताइए यहां कटमनी लेते हैं कि नहीं लेते हैं? है कि नहीं कटमनी? बताइए कटमनी है कि नहीं? अब आपने इनकी सरकार को आगे आने वाले समय में कट कर देना, ये बात आपने ध्यान रखना। ये इसी की आवश्यकता है। आज मुझे बड़े दुख के साथ बताना पड़ता है कि बंगाल जो एक समय में औद्योगिक नगरी थी, कलकत्ता जो औद्योगिक नगरी थी, विकास, आर्थिक विकास का जगत की एक तरीके से जिसको बोलते हैं आगे बढ़ने वाली जगह थी, वहां आज विकास रुक गया। और ममता दीदी कहती है संविधान की बात को लेकर के कि संविधान खतरे में है। सीएजी की रिपोर्ट को यहां पर ऑडिट कराने से रोकने का काम आप करें और आप कहें कि संविधान खतरे में है, संविधान को चैलेंज कौन कर रहा है? ये आप कर रहे हैं। उसी तरीके से विकास की बात मैं कलकत्ता की कर रहा था। एक समय में यहां का विकास में भागीदारी 18% थी, आज हमारी विकास की भागीदारी 4% रह गई। हर तरीके से विकास को रोकने का प्रयास चल रहा है, उत्पादन को रोकने का प्रयास चल रहा है, उत्पादन ठप है, वातावरण खराब है। हर दिन आए दिन कहीं ना कहीं तुष्टीकरण के कारण समाज को उद्वेलित करने का काम ये इस सरकार ने पकड़ा है। मित्रों, आज जो ये जन सैलाब मुझे दिखा और जिस मिचिल में मैं भी शामिल हुआ, जिस तरीके से लोग सामने आए हैं, आप सब लोगों ने एक मुश्त के साथ मोदी जी के साथ खड़े होकर के CAA का समर्थन किया है, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूं, आपको बधाई देता हूं। साथ ही साथ आपका ज्यादा समय ना लेता हुआ एक इशारा करना चाहता हूं। मई महीने में आपने 42 में से 18 हमें दी थी, वो हमारा ट्रेलर था। आने वाले समय में पूरी पिक्चर दिखा देना, इस बात के लिए ध्यान में रखना, इसको आगे बढ़ा देना। और ये आप करेंगे, और इसलिए नहीं कि बीजेपी को आना है, इसलिए करना है क्योंकि बंगाल को बढ़ाना है, बंगाल को मुख्यधारा में लाना है। इसलिए नहीं कि आपने मेरा मुख्यमंत्री बनाना है, हमारा मुख्यमंत्री बनाना है, आपने इसलिए करना है कि बंगाल के ऊपर जितने दाग लगे हैं उसको मिटाना है, साफ करना है और आगे बढ़ाना है। इसलिए नहीं कि किसी को सत्ता पर बैठाना है, इसलिए कि जिस महापुरुषों की यह धरती रही है उन महापुरुषों को याद करते हुए उनके रास्ते कदम पर बंगाल चले, इस बात को प्रेरित करने के लिए आगे बढ़ाना है। मुझे पूरा विश्वास है कि आप इसको पूरा करेंगे और आपके साथ हम सब मिलकर मोदी जी के साथ चल करके अमित शाह जी की रणनीति को ध्यान में रख करके देश को आगे बढ़ाएंगे, प्रदेश को आगे बढ़ाएंगे, बंगाल का जो हमारा प्राइड है उसको हम आगे बढ़ाएंगे, उसको हम एक ऊपर ले जाएंगे, उसमें हम पूरा योगदान करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय बंगाल। अनेक अनेक धन्यवाद भारतीय जनता पार्टी पश्चिमबंग शाखार पक्ष থেকে माननीय सर्वभारतीय कार्यकारी सभापति माननीय JP नड्डा महाशय के आंतरिक धन्यवाद जानाच्छि। सबाई जोड़े एक बार बोलें भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय।
রাজ্য কমিটির অন্যতম সাধারণ সম্পাদক মাননীয় সঞ্জয় সিং ধন্যবাদ জ্ঞাপন করবেন। এক সূচনা মুঝে দেনা হ্যায় জানকারি দেনা হ্যায় আপ সবকো মালুম হোগা কি পশ্চিমে বঙ্গাল কে মুখ্যমন্ত্রী মমতা জি সিএএ কে